अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, दिस इज़ मंडे अप्रैल 5, 2021। आई एम आसिम बिन सलीम एंड आई एम टीचिंग यू द सब्जेक्ट ऑफ फिज़िक्स दिस ईयर। होप यू ऑल आर डूइंग फाइन एट होम। आई वेलकम यू ऑल इन द फर्स्ट इंट्रोडक्टरी लेसन ऑफ फिज़िक्स। फर्स्ट ऑफ ऑल आई कंग्रेचुलेट ऑल ऑफ यू ऑन योर सक्सेस and successful promotion to pre-9th. So physics is an interesting subject. We already have studied science, so as you know, science is classified into two main streams, that are biological sciences and physical sciences. So in physical sciences domain, we come up with the subject of physics. So what we will study in this subject, so physics is about our surrounding. Anything happening in our surrounding can be best analyzed, observed, if you know the concepts of physics. So after learning this subject, you will be able to analyze and observe things around us from the perspective of physics. So physics is that much interesting subject. It is more practical based than the theory. So you guys do not have to worry about this course. This is a very interesting course and very knowledgeable. It includes theory, practical, and some analytical portion, that is some kind of mathematics, which we call numerical problems. So numerical problem is just like examples that we did in the science course. For example, if we are given with the mass of a body, so how can we compute the weight? As we know that if we multiply mass with the gravitational acceleration, we can compute the weight. So these kind of mathematical computations will also be included in this subject. So this subject was one of my interesting subjects when I was in the matriculation, like even in first year and second year. So after that, physics is further classified into many other streams, in which electrical engineering is one of the stream derived from physics. So therefore I adopted electrical engineering as my subject for graduation and masters. So physics is an interesting subject. Inshallah, you will learn a lot during this course, and hopefully this COVID will end and we will come up with in-campus classes for this subject. So starting with the great name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. Moving on to our contents in this subject, what we will study. So these are the contents that we are going to study in this course. So we are comprised of 9 units, in which we will cover around 5 to 6 units in your pre-9th session, and the remaining will be covered in 9th, and after that we will make revisions in the 9th class. Okay, so basic purpose of pre-9th is to have a preliminary knowledge of the subject before you are being promoted to the 9th. So it comprises of 9 units. The first unit is physical quantities and measurements. So physical quantity is like anything that is measurable. Anything, कोई भी ऐसी चीज़ जिसको आप count कर सको, जिसको आप measure कर सको. For example, आप अपनी body की height measure कर सकते हैं. So height is something. तो हाइट को हम क्या कहेंगे, ये एक फिजिकल क्वांटिटी है. फॉर एग्जांपल, योर बॉडी हैज सम मास. सो अगर हम मास को मेजर करें, सो तो क्वांटिटी क्या आ जाएगी, मास.
उसको मेजर करेंगे किसी पर्टिकुलर यूनिट में, फॉर एग्जांपल केजीज में. सो केजी इज़ द यूनिट यूज्ड फॉर दैट पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी. अब हम लेंथ को केजी में तो मेजर नहीं कर सकते, सो इसलिए हर एक फिजिकल क्वांटिटी के लिए एक उसकी पर्टिकुलर यूनिट होती है. सो लेंथ को या हाइट को हम किस में मेजर करते हैं? मीटर्स में, सेंटीमीटर्स में, मिलीमीटर में. जस्ट लाइक यू यूज स्केल फॉर फॉर ड्राइंग लाइन इन ज्योमेट्रीज. सो दिस होल चैप्टर विल डिस्कस अबाउट व्हाट आर फिजिकल क्वांटिटीज एंड हाउ डू वी मेजर देम, हाउ डू वी क्लासिफाई देम, एंड आफ्टर दैट व्हाट आर द मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स दैट आर यूज्ड इन लेबोरेटरीज related to the physics field. So in the next chapter we will discuss about kinematics. So what is kinematics? Kinematics and dynamics, both of these chapter deal with motion. So koi bhi body jab koi move kar rahi hoti hai, for example a man is walking, the car is moving, the aeroplane flying, these all are the kinds of motions. So we will mainly discuss about the motion और उसकी क्या क्या टाइप्स होती हैं, इमोशन किस वजह से होती है. सो दीज काइंड ऑफ इफेक्ट्स विल बी स्टडीड इन द यूनिट 4. वी विल डिस्कस अबाउट टर्निंग इफेक्ट ऑफ फोर्सेस. फॉर एग्जांपल द व्हील कैसे मूव करता है, कैसे टर्न करता है. ओके, सो इसी तरह गाड़ी का स्टीयरिंग है, हम उसको कैसे टर्न करते हैं, क्या कैसे फोर्स अप्लाई करते हैं, कौन सी फोर्सेस होती हैं, पुश की होती है, पुल फोर्स होती है या एनी अदर फोर्स होती है जो हम उसके ऊपर अप्लाई करते हैं जिसकी वजह से वो टर्न करता है. सो फॉर एग्जाम्पल डोर को हम ओपन करते हैं तो वो किसी एक पॉइंट के अराउंड डोर क्या करता है, टर्न कर रहा होता है, ठीक है, रोटेट कर रहा होता है. तो ये आखिर किसी फोर्स की वजह से होता है और उस फोर्स के लिए कोई लोकेशन होनी चाहिए. क्या हम दरवाजे को हैंडल के बजाय जहाँ पे वो कनेक्टेड है वहाँ से फोर्स लगा के क्या हम उसे खोल और बंद कर सकते हैं? ऐसा पॉसिबल नहीं है, बिकॉज उस आपको फोर्स अगर अप्लाई करनी है तो किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पे अप्लाई करेंगे तो वो आउटकम आपको देगा. सो इस तरह के हम टर्निंग इफेक्ट ऑफ फोर्सेस को देखेंगे. यूनिट 5 के अंदर है ग्रेविटेशन. सो वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है एंड इंटरेस्टिंग थिंग इज़ द ग्रेविटेशन और इसकी बहुत वाइड एप्लीकेशन है. ग्रेविटेशन बेसिकली क्या है? अर्थ की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, कि जो अर्थ है वो हर बॉडी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है. सो अर्थ की ग्रेविटेशन की वजह से कितने प्रोसेसेस हो रहे हैं. फॉर एग्जांपल ये जो सैटेलाइट्स लॉन्च की जाती हैं ये अर्थ की ग्रेविटी की फोर्स को देखते हुए आउटर स्पेस में भेजी जाती हैं और फिर अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रही होती हैं, जिसकी वजह से हम ये ऑनलाइन स्ट्रीमिंग कर रहे होते हैं, ऑनलाइन कम्युनिकेशन होती है जो वायरलेस कम्युनिकेशन, वो हम थ्रू सैटेलाइट्स के लिए करते हैं. और दिस ऑल इज़ पॉसिबल ड्यू टू ग्रेविटेशन. एंड रिमेंबर दैट इस ग्रेविटेशन को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था? सो दैट वाज न्यूटन. सो न्यूटन साहब ने क्या किया, वो एक दफ़ा एक दरख्त के नीचे बैठे थे, एप्पल का ट्री था उसके नीचे बैठे हुए थे, तो अचानक ये हुआ कि सेब ऊपर से गिर गया. बींग ए ह्यूमन साइको, हमारी जो नेचर होती तो हम क्या करते, जस्ट एप्पल फॉल हुआ है, जस्ट पिक इट अप एंड ईट एंड कैरी ऑन योर वर्क. बट दैट वॉज अ मैन हु हैज सम लॉजिक. वो लोग लॉजिक्स को देखते थे, वो क्रिटिकली थिंक करते थे कि आखिर ये सेब, तो फिर न्यूटन साहब ने ये सोचने की कोशिश की कि आखिर ये सेब नीचे क्यों गिरा, अगर ये प्लक हुआ था टहनी के साथ से तो ये नीचे ही क्यों गिरा, ये ऊपर की तरफ क्यों नहीं गया, या फिर ये उसी जगह के ऊपर फ्लॉट क्यों नहीं करता रहा, ये नीचे ही क्यों गिरा. तो इसके ऊपर फिर न्यूटन साहब ने डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स किए और वो इस नतीजे पे पहुँचे कि अर्थ की एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जिसकी वजह से वो हर ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है और उसी अर्थ की अट्रैक्शन की वजह से वो एप्पल ट्री से नीचे गिरता है. और न्यूटन साहब ने सिर्फ ये नहीं कहा कि अर्थ अट्रैक्ट करती है, उन्होंने ये कहा कि हर एक बॉडी इस यूनिवर्स के अंदर दूसरी बॉडी को अट्रैक्ट करती है. सो इस तरह एप्पल ने भी कुछ फोर्स अप्लाई की होगी, लेकिन वो फोर्स इतनी इफेक्टिव नहीं थी. क्यों? क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उस ऑब्जेक्ट की ज़्यादा होती है जिसका मास जितना ज़्यादा हो. तो आपके ख्याल में अर्थ का जो मास है, सो दैट इज़ समवेयर 6 × 10 को अगर हम 24 टाइम्स मल्टीप्लाई करें और फिर वो 6 से मल्टीप्लाई करें तो इतने केजीज ऑफ द मास है अर्थ का. सो ड्यू टू इट्स बिगर मास उसकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी ज़्यादा है. ओके,
सो आफ्टर दैट वी विल डिस्कस वर्क एंड एनर्जी, फिर प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, मैटर यू विल स्टडीड इन द साइंस दैट व्हाट इज मैटर. सो मैटर की जो स्टेट्स होती हैं सॉलिड, लिक्विड, गैस एंड प्लाज्मा, सो उन स्टेट्स ऑफ मैटर को देखेंगे. फिर हर एक स्टेट में मैटर किस तरह एग्जिस्ट करता है, क्या क्या उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है. फिर हम थर्मल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर को देखेंगे कि कुछ जो सॉलिड्स हैं, लिक्विड्स हैं, गैसेस हैं, उनको अगर टेम्परेचर दिया जाए, उनको हीट मिले, तो उसका उसका क्या इफ़ेक्ट होता है. फिर हम हीट के ट्रांसफ़र को देखेंगे. फॉर एग्जांपल जब हम सर्दियां होती हैं तो हम सन बाथ लेते हैं ताकि हीट स्टोर कर सकें टू वार्म अप अवर बॉडी. तो वो हीट कहाँ से आ रही होती है? सन से आ रही होती है. वो किस ज़रिए से आती है? सो ये सारा कुछ हम लर्न करेंगे इस कोर्स के अंदर. सो दैट मच इम्पॉर्टेंट कोर्स एंड वेरी इंटरेस्टिंग कोर्स. इट इज़ ऑल अबाउट रियल लाइफ. आपके रियल लाइफ में, आपकी सोसाइटी में डेली लाइफ के जो इवेंट्स हो रहे हैं, फिजिक्स उसी को डिस्कस करती है और उसकी बेसिक्स बताती है कि ये अगर इवेंट हो रहा है आपकी आपकी डेली लाइफ के अंदर, तो ये इवेंट किस वजह से हो रहा है, तो उसकी लॉजिक आपको बताएगी. सो होपफुली यू ऑल आर इंटरेस्टेड टू लर्न अबाउट हाउ द इवेंट्स, हाउ दीज इवेंट्स आर बीइंग कैरिड आउट इन द यूनिवर्स. और इस्लाम भी हमें इसी चीज़ के बारे में कहता है कि आप क्या करें, इस कायनात के अंदर गौर व फिक्र करें, ठीक है. सो जितना ज़्यादा हम गौर करेंगे उतना हम बेहतर सीखेंगे. और इस गौर व फिक्र के लिए हमारे पास कुछ नॉलेज होना चाहिए, और वो नॉलेज हम साइंस के ज़रिए गेन करते हैं, साइंस के सब्जेक्ट्स के ज़रिए गेन करते हैं. सो मूविंग ऑन टू अवर यूनिट नंबर वन. सो फर्स्ट यूनिट इज़ फिज़िकल क्वान्टिटीज़ एंड मेजरमेंट्स. एज आई ऑलरेडी एक्सप्लेन इन दिस यूनिट कि हम इसके अंदर क्वांटिटीज़ को देखेंगे. जो मैंने एक्सप्लेन की क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, कि ऑल मेजरेबल क्वांटिटीज़ आर कॉल्ड एज फिज़िकल क्वांटिटीज़, ठीक है. ऐसी किसी भी चीज़ को जिसको आप मेजर कर सको, काउंट कर सको, हम उसे क्या कहेंगे कि ये क्या है, एक क्वांटिटी है, फिज़िकल क्वांटिटी है. फिर हम मूविंग ऑन, दीज आर द सम टॉपिक्स इंक्लूडेड इन दिस यूनिट. सो मूविंग ऑन, so here we come up with science, technology and society, how they are linked with each other. So what is science? So as I already told you while teaching the science subject, okay, what is science? So science kya hota hai? The knowledge that is gained through experimentations and observations is known as science. So here in this paragraph, last line is mentioned as the knowledge gained through observations and experimentations is called science. So ये है साइंस की बेसिक डेफिनेशन, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी साइंस के सब्जेक्ट के अंदर लिखवाई थी. और ये हमारा, तो वो बेसिकली जो मैंने इक्वेशन ड्राइव की थी, वो जो मैंने डेफिनेशन उठाई थी, वो यहाँ फिजिक्स से उठाई थी मैंने, ठीक. सो दैट इज़ साइंस. सो जो हम एक्सपेरिमेंट्स करके और उसके बाद कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व करके जो हम उसके बारे में नॉलेज लेते हैं, दैट इज़ टोटली साइंस. तो अब ये साइंस कैसे आया? द वर्ड साइंस इज़ ड्राइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड सेंशिया विच मीन्स नॉलेज. सो साइंस का मतलब ही क्या है? नॉलेज. ओके, वो नॉलेज आप दो वेज से गेन करते हो, या तो ऑब्जर्वेशन या एक्सपेरिमेंटेशन, ठीक है. सो नॉट Until 18th century, various aspects of material objects were studied under a single subject called as natural philosophy. तो इस sentence में ये कह रहा है कि जब science नहीं थी तो उससे पहले क्या पढ़ा जाता था. 11th, even कि 18th century तक science का कोई concept नहीं था, तो उससे पहले कैसे लोग knowledge लेते थे? That was not, knowledge was totally based on natural philosophy. तो वो natural philosophy क्या थी कि हम ये कहते थे, इंसान ये कहता था कि जो भी अमल हो रहा है, एनी ऑफ द प्रोसेस अकरिंग इन द यूनिवर्स इज़ बिकॉज ऑफ द नेचर, कि ये खुदा की तरफ से नेचर है. लेकिन खुदा ने उस हर अमल के अंदर कोई ना कोई हिकमत रखी होती है, लॉजिक रखी होती है. सो वो लॉजिक ढूंढना इज़ नाउन एज साइंस. तो वो लॉजिक हमें साइंस ने दी. ओके, सो जो जो नॉलेज इंक्रीज होता गया, इट वॉज डिवाइडेड इन टू टू मेन स्ट्रीम्स. दैट वॉज फिजिकल साइंसेज विच डील्स विद study of non-living things and biological sciences which are concerned with the study of living things. So science ko hum do main streams mein divide kar dete hain, that is physical sciences and
बायोलॉजिकल साइंस। ओके, सो फिजिकल साइंसेज वो होती हैं जिसमें हम नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ते हैं, फॉर एग्जांपल चेयर है, बुक है, टेबल है, कार है, एरोप्लेन है, जो भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स हमारी सोसाइटी में हमारे अराउंड एग्जिस्ट करते हैं उनके बारे में नॉलेज गेन करना इज ये कौन सी डोमेन में आता है, फिजिकल साइंस। और बायोलॉजिकल साइंसेज में क्या आ जाता है हमारे पास कि इंसानों के बारे में, एनिमल्स के बारे में, इंसेक्ट्स के बारे में, बर्ड्स के बारे में, फिशरीज के बारे में, जितने भी एनिमल्स इस जिस जिस डोमेन से एग्जिस्ट करते हैं यूनिवर्स में उनके बारे में नॉलेज गेन करना इज ऑफ द डोमेन ऑफ बायोलॉजिकल साइंसेज। सो मूविंग ऑन टू फिजिक्स, सो व्हाट इज फिजिक्स, तो फिजिक्स को अगर हम डिफाइन करें तो फिजिक्स की क्या डेफिनेशन बनती है, तो फिजिक्स बेसिकली हम ये कहेंगे कि ये कौन सी साइंस की कौन सी डोमेन से निकला है, फिजिकल साइंसेज। सो यू कैन स्टार्ट हेयर दैट इन द 19th सेंचुरी फिजिकल साइंसेज वर डिवाइडेड इनटू फाइव डिस्टिंक्ट डिसिप्लिन। तो हम 19th सेंचुरी के अंदर फिजिकल साइंसेज को डिवाइड किया गया डिफरेंट स्ट्रीम्स में, तो कौन कौन सी स्ट्रीम्स थी, उनमें एक फिजिक्स थी, केमिस्ट्री थी, एस्ट्रोनॉमी थी, जियोलॉजी थी एंड मेटेरोलॉजी थी। द मोस्ट फंडामेंटल ऑफ दीज इज द फिजिक्स। तो फिजिक्स बेसिकली इन तमाम डिसिप्लिन्स की बेस बनी है अबाउट नॉलेज इन विच वी डिस्कस अबाउट द नॉलेज ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स। ओके, सो व्हाट इज फिजिक्स, फिजिक्स की क्या डेफिनेशन है, कहते हैं इन फिजिक्स वी स्टडी मैटर, एनर्जी एंड देयर इंटरेक्शन। ठीक, तो फिजिक्स की क्या डेफिनेशन हुई कि द ब्रांच ऑफ साइंस, के साइंस की एक ऐसी ब्रांच जो डील करती है मैटर को और उसके अंदर जो एनर्जी है, एनर्जी क्या होती है, एबिलिटी ऑफ अ बॉडी टू डू वर्क। फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ तो मैंने खाना खाया, फूड, तो फूड की वजह से मुझे एनर्जी मिली, तो उस एनर्जी की वजह से मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, मैं वॉक कर रहा हूँ, मैं अपनी डेली लाइफ की एक्टिविटीज कर रहा हूँ ड्यू टू एनर्जी। ओके, सो दैट एनर्जी कम्स फ्रॉम फूड। ओके, सो आपने पढ़ा होगा साइंस के अंदर कि वो एनर्जी फ्लो डायग्राम जो हम पढ़ते हैं, या फूड फूड चेन, या वो सारा प्लान्स। ठीक है, सो वो एनर्जी है। तो ये जो एनर्जी होती है ये सिर्फ फिजिकल सॉरी यानी ह्यूमंस के अंदर या एनिमल्स के अंदर नहीं होती, ये नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स के अंदर भी कुछ एनर्जीज पाई जाती हैं। ठीक, सो मैटर की फोर स्टेट्स हमने पढ़ी हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैसेस एंड प्लाज्मा। और सॉलिड में, लिक्विड में, गैसेस में जो एनर्जी उनके अंदर स्टोर्ड होती है या किसी भी जरिए से उनको एनर्जी मिलती है, उस एनर्जी का उनके आपस मैटर के साथ क्या रिलेशन है, इसकी स्टडी को हम क्या बोलते हैं, फिजिक्स। सिर्फ उनका रिलेशन नहीं, मैटर का भी, मैटर क्या है, एनर्जी क्या है और इनका आपस में क्या इंटरेक्शन है, क्या रिलेशन है, दैट इज नोन एज फिजिक्स। ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फिजिक्स। सो यू हैव टू स्टडी दिस पैराग्राफ्स अबाउट फिजिक्स इवन टिल दिस टॉपिक 1.2। तो यहाँ तक आपने ये सारे पैराग्राफ्स को गो थ्रू करना है। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू मे आस्क थ्रू व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट इफ वी आर बीइंग कनेक्टेड ऑन दैट। सो इन फिजिक्स वी स्टडी, हाँ प्रीवियसली हमने कहा कि साइंस, तो साइंस को हमने दो मेन स्ट्रीम्स में डिवाइड किया, एक फिजिकल साइंसेज और बायोलॉजिकल साइंसेज। फिर हमने क्या कहा कि फिजिकल साइंसेज को मजीद स्ट्रीम्स में डिवाइड किया गया, तो उनमें से एक ब्रांच निकली, दैट इज फिजिक्स। ठीक, और अब फिजिक्स में से अगर हम कोई मजीद ब्रांच डिराइव करें तो वो क्या होगी, फिजिक्स को मजीद हम किस किस ब्रांचेज में डिवाइड कर सकते हैं, सो दैट इज मैकेनिक्स। सो हेयर द मेंशन आर ब्रांचेज ऑफ फिजिक्स, सो दैट दीज आर मैकेनिक्स, हीट, साउंड, लाइट, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, एटॉमिक फिजिक्स, न्यूक्लियर फिजिक्स, प्लाज्मा फिजिक्स एंड जियो फिजिक्स। सो दीज ऑल आर द डिफरेंट फील्ड्स विद इन द फिजिक्स। ओके, सो देखें, एज यू नो इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म हियर इज मेंशन। सो इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म में भी सिर्फ स्पेसिफिक अगर आप इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर जाएँ, सो उससे आपके पास जो डोमेन निकलती है दैट इज इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। सो हर एक डोमेन में फिजिक्स के अंदर ये इंजीनियरिंग, जितनी भी जिस जिस फील्ड में इंजीनियरिंग हो रही है
उसकी जो बेस है वो फिजिक्स से मिली है. सो मैकेनिक्स क्या है जी? इट इज़ द स्टडी ऑफ मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स, इट्स कॉजेज एंड इफेक्ट्स. तो मैकेनिक्स निकला है मैकेनिकल से, ठीक है. तो मैकेनिकल यानी मैकेनिकल पार्ट जिसमें कोई फिजिकल ऑब्जेक्ट्स की मोशन, ठीक है. सो ऑब्जेक्ट्स की मोशन उसका किस वजह से होती है और उस मोशन के नतीजे में क्या क्या प्रोसेसेस होते हैं, क्या क्या एक्शंस होते हैं, क्या क्या रिजल्ट्स आउटकम्स हैं, उसको हम इस चीज़ की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, मैकेनिक्स. उसके बाद हीट. हीट क्या होती है? अगर हम फायर या हीटर जलाएं तो क्या होता है, उससे हमें कुछ एनर्जी मिलती है, टेम्परेचर राइज होता है, ठीक है. सो हीट की नेचर को स्टडी करना, फॉर एग्जांपल कि वो सूरज की यानी धूप की वजह से आ रही है, किसी और लाइट सोर्स की वजह से हीट आ रही है, या कोई इस तरह बर्निंग सोर्स है जिसकी वजह से हमारे पास हीट आ रही है. सो दिस इज़ द नेचर. नेचर यानी कि वो किस किस स्टेट्स में एग्जिस्ट कर सकती है, हीट किस किस सोर्स से आ सकती है. सो दैट इज़ नेचर ऑफ हीट. और फिर मोड्स ऑफ ट्रांसफ़र एंड इफेक्ट्स ऑफ हीट, कि वो हीट हम तक कैसे या एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में कैसे ट्रांसफ़र होती है, और फिर उसके नतीजे में उस दूसरे ऑब्जेक्ट्स के ऊपर क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं, इसकी स्टडी को हम क्या बोलते हैं, ये कौन सी ब्रांच ऑफ फिजिक्स में आते हैं, हीट. आफ्टर दैट वी कम अप विद साउंड. सो व्हाट इज साउंड? इट डील्स विद द फिजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ साउंड वेव्स, कि साउंड वेव्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं, उनकी प्रोडक्शन, उनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, साउंड वेव्स की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं. फॉर एग्जांपल उनके अंदर फ्रीक्वेंसी होती है. एज वी स्टडीड अर्लियर इन द साइंस, आई हैव ग्रेटली टोल्ड यू अबाउट फ्रीक्वेंसी क्या होती है, वेव लेंथ क्या होती है, ऑल दीज थिंग्स. सो साउंड वेव्स के अंदर हमने इनकी प्रोडक्शन कैसे प्रोड्यूस होती है, उनकी प्रॉपर्टीज़, और साउंड वेव्स को यूज़ कहाँ पे किया जाता है. क्या आपको पता है कि हम जो जो सी की डेप्थ है वो कैसे मेजर की जाती है? अल्ट्रासाउंड से. यानी वो हाई फ्रीक्वेंसी की साउंड्स होती हैं और जो कि हमारे कान नहीं सुन सकते, ठीक है, उनको अल्ट्रासाउंड बोलते हैं. और वो साउंड वेव किसी ऑब्जेक्ट के ज़रिए जनरेट की जाती है, और वो साउंड वेव जाके जो समुंदर की डेप्थ होती है उस पर स्ट्राइक करके वापस आती है, और किसी सेंसर पे वो रिसीव होती है. तो वो जितने टाइम के अंदर आना और जाना उसका, तो वो टाइम की कैलकुलेशन की बेस पे हम सी की डेप्थ फाइंड करते हैं. कि हम कोई स्केल तो नहीं यूज़ कर सकते कि हम सी की डेप्थ फाइंड करें. सो ये एप्लीकेशन है साउंड. रिमेंबर. सो व्हाट इज़ नेक्स्ट? लाइट एंड ऑप्टिक्स. ऑप्टिक्स या लाइट, बेसिकली कि लाइट के क्या क्या सोर्सेज हैं, कैसे लाइट प्रोड्यूस होती है, रोशनी. ओके, लाइट डजेंट मीन इलेक्ट्रिसिटी, लाइट मीन रोशनी, यानी सूरज की रोशनी है या कोई और लाइट सोर्स हम जलाते हैं, उसके नतीजे में जो रोशनी फैलती है, सो दैट इज़ नोन एज लाइट. सो लाइट के क्या क्या ऑब्जेक्ट्स होते हैं या एस्पेक्ट्स होते हैं, तो वो ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो लाइट जिनके ऊपर इफेक्ट करे. फॉर एग्जांपल वो पैक होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स होते हैं. तो ये ऑब्जेक्ट्स किस डोमेन में आते हैं? ऑप्टिक्स में. सो आपने सुना होगा अक्सर, अगर आपने कोई ग्लासेस वाली शॉप पे जाएं जहाँ पे सन ग्लासेस हैं, या दूसरी जो जिनकी आई साइट वीक होती है उनके लिए अगर आपने ग्लासेस बनवानी है, तो उस शॉप के ऊपर लिखा होता है ऑप्टिकल शॉप या ऑप्टिक्स शॉप. तो ऑप्टिक निकला है लाइट से, ठीक है. सो ऑप्टिक मीन लाइट, जिसमें आप लाइट के मुतलक डीलिंग होती है. ओके, सो व्हाट नेक्स्ट इज इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, जिसमें हम इलेक्ट्रिकल के इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोड्यूस होती है, ठीक, और मैग्नेट का क्या रोल है. एक तो आपने नेचुरल मैग्नेट देखा होगा ना, जिसके नॉर्थ साउथ पोल होते हैं. एक वो मैग्नेट होता है जिसको अगर आप एक ऐसी कॉयल है, फॉर एग्जांपल अगर आपने ये पेंसिल जो है आप यूज़ करते हैं, बॉल पॉइंट, ये कलर बॉल पॉइंट्स जो होती हैं, इसके अंदर जो स्प्रिंग यूज़ होता है, इसकी तरह स्प्रिंग जो मेटल का है, इसको अगर मैं दोनों तरफ वायर्स, इलेक्ट्रिसिटी की वायर्स, करंट दे दूँ, कनेक्ट कर दूँ इसके साथ, तो ये आपके ख्याल में ये मैग्नेट बन सकते हैं. क्या आपको पता है? हम इस चीज़ को इंशाल्लाह नेक्स्ट आगे चैप्टर्स के अंदर डिस्कस करेंगे. ये हर एक ब्रांच के ऊपर पूरा फिजिक्स की एक एक डोमेन है, एक पूरी रिसर्च है. देर आर हंड्रेड ऑफ सब्जेक्ट ऑफ बुक्स पब्लिश्ड ऑन दिस वन सिंगल टॉपिक. सो ये इतने वाइड टॉपिक्स हैं कि मैं अगर एक्सप्लेन करने पर जाऊँ तो आई नीड
hours and days to explain that. So let's keep it precise to their definitions. So electricity and magnetism, हम क्या देखते हैं, their effects and their relationship with magnetism. So atomic physics में क्या करते हैं, हम atoms को देखते हैं. Atom क्या होता है, smallest particle of the matter. हम उसकी property को देखते हैं, atom के अंदर क्या होता है, जैसे electrons होते हैं, nucleus होता है, shells होते हैं, ये सारा कुछ हमने science के अंदर पढ़ा होगा, आगे हम इस चीज़ को देखेंगे. तो इसकी properties को study करना है atomic physics. Then आ जाता है nuclear physics. सो एटम के अंदर भी आपने देखा होगा न्यूक्लियस होता है जो इलेक्ट्रॉन्स को पुल करके रखता है, ठीक है, शेल के अंदर, एक पर्टिकुलर शेल के अंदर. उस न्यूक्लियस को अगर हम देखें, ठीक है, उन न्यूक्लियाई के बिहेवियर को देखें, ठीक है, और फिर उनकी एप्लीकेशंस हैं, ये न्यूक्लियर बॉम्ब्स जो बनते हैं, ये न्यूक्लियस, इन न्यूक्लियाइज के ऊपर स्टडी करके हम न्यूक्लियर फिजिक्स की तरफ जाते हैं. और ये बहुत हाई एनर्जी होती है न्यूक्लियस की वजह से. देन है प्लाज्मा फिजिक्स, तो ये फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है जो हमारे पास, उसकी उसको इन डिटेल स्टडी को बोलते हैं हम प्लाज्मा फिजिक्स. एंड देन जियो फिजिक्स, तो जियो फिजिक्स क्या आ जाती है कि जिसमें हम अर्थ यानी ज़मीन के इंटरनल स्ट्रक्चर को देखते हैं. तो जियो, जियो का मतलब होता है अर्थ, जस्ट लाइक यू हैव स्टडीज अबाउट जियोमेट्री. जियोमेट्री मीन मैट्री कहते हैं मेजरमेंट को, जियो कहते हैं अर्थ, तो अर्थ की मेजरमेंट को हम जियोमेट्री बोलते हैं. सो इसी तरह जियो फिजिक्स, जियो मीन अर्थ, फिजिक्स मीन उसके बारे में, अर्थ के अंदर जो मैटर है या एनर्जी है उनका आपस में क्या इंट्रेक्शन है. सो दैट इज जियो फिजिक्स. दैट वॉज ऑल अबाउट फिजिक्स एंड इट्स ब्रांचेज. होपफुली यू गाइज हैव लर्नड मैनी थिंग्स. सो बी पैशनेट अबाउट दिस कोर्स, शो यूर इंटरेस्ट टू मी. Inshallah, you will learn a lot from this course. Hope you guys have learned something new in this course. The homework will be attached on the portal. You guys will have to download and do it on your notebook. Make sure you assign a separate notebook or register to write your homework of the physics. ठीक है, एक पर्टिकुलर सिर्फ फिजिक्स के लिए आप एक रजिस्टर साइन कर लें जिसके ऊपर आप फिजिक्स का होमवर्क किया करें, उसका नोट किया करें. ओके, सो आज के लिए जो होमवर्क इसमें से बन रहा है तो वो बेसिकली कुछ डेफिनेशंस हैं, जैसे साइंस क्या है, साइंस की डेफिनेशन, ठीक है. सो व्हाट इज साइंस, तो साइंस को हम दो स्ट्रीम्स में डिवाइड करते हैं, एक साइंस की डेफिनेशन आ गई, फिर दूसरा फिजिक्स की डेफिनेशन आ गई, और फिर हमारे पास कुछ आ जाती हैं ब्रांचेस ऑफ फिजिक्स और इनकी डेफिनेशन, ये छोटी छोटी डेफिनेशन यहाँ पे गिवन हैं. सो ये आपका होमवर्क होगा जो कि पोर्टल के ऊपर शेयर कर दिया जाएगा. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग मी, जज़ाकअल्लाह, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू सो मच.